तुम मुझसे पहले इस दुनिया में आई ताकि ये दुनिया मेरे रहने लायक बना सको। आ जाओ, डरो मत, मैं हूं ना। तुम्हारे इसी कहे तुम्हारे पीठ पीछे मैं चला आया। एक ही माँ के जाए हम दोनों बचपन से कितने अलग थे। जब मैं स्लेट पर गुना भाग सीख रहा था, तुम एक खूबसूरत सा चित्र बना रही थी। जब मैं कक्षा में प्रथम आने की होड़ में था, तुम कहीं साग खोट रही थी, कहीं कजरी गा रही थी। इन भिन्नताओं के बावजूद हम दोनों हमेशा एक दूसरे के पूरक थे। तुम्हारा गीत, तुम्हारी गवनही मेरे लिए धूप में छाया थी, और मेरा बेहतर करते जाना मुझसे ज़्यादा तुम्हारे लिए गर्व। कभी कभी लगता है कि मैं खुद से ज़्यादा तुम्हारे लिए पढ़ता रहा, क्योंकि तुम्हें उम्मीद थी मैं बड़ा आदमी बनकर हम दोनों की तकदीर बदल दूंगा। इसी दौड़ में हम दोनों अलग हो गए। तुम्हारी विदाई से ज़्यादा तीखा दर्द मेरी स्मृतियों में आज भी कहीं नहीं। तुमसे दूर होने ने मुझे जितना असहाय किया, उतना ही रूखा भी बनाया। वो पहला फ़ोन नंबर जो मुझे मुहज़मानी याद है, वो तुम्हारा था, क्योंकि तुम ही मेरी लाइफ लाइन थी। मुझसे दूर अपनी गृहस्थी में उलझी तुमने मुझे कभी अकेले नहीं छोड़ा। मेरी सारी उलझनें सुलझाती रही। विवाह के वक्त सिंदूर भरते मैंने जिम्मेदारी से डरकर सिर्फ तुम्हें देखा था। डरो मत, मैं हूँ। तुम्हारी बोलती आंखों ने मुझे तब भी संबल दिया था। मुझे जो कुछ हासिल हुआ वो सिर्फ तुमसे ही साझा किया, क्योंकि लगा मेरा सारा हासिल तुम्हारा ही तो है। अनुभव के चकत्तों ने मेरा चेहरा भी अब रूखा कर दिया है, पर अब बचपन सिर्फ मुझ में तभी लौट कर आता है जब मैं तुम्हारे पास होता हूँ। अपने अपने जीवन की बैलगाड़ी धकियाते हम दोनों कितनी दूर हो गए दीदी। तुम मुझे बड़ा आदमी तो बनाना चाहती थी, पर उसकी कीमत नहीं जानती थी। तुमसे दूर इस दुनियावी लड़ाई में मुझे बहुत अकेलापन लगता है। बस हर साल जब तुम्हारी राखी मिलती है तो फिर से तुम्हारे पास होने का एहसास होता है। ईश्वर तुम्हें इतनी शक्ति और इतना सामर्थ्य दे कि मुझे जीवन भर लगता रहे कि भला मुझे किससे डरना, जब तुम मेरे साथ हो।